हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ पेटीएम मॉल की 10 बेस्ट डील्स के बारे में। तो चलिए देखते हैं। तो पहली डील्स है, ये एक 3 USB चार्जर है 2 एम्पियर का। तो ये 249 रुपये का आपको चार्जर मिलता है। तो इसमें आप जो एवरी मंथ कोड लगा के 200 रुपये कैशबैक आप इसमें ले सकते हो, और ये आपको 49 रुपये का जो चार्जर है वो आपको 49 रुपये का मिलेगा। तो सेकंड डील से आपको ये शूज है। तो इसमें आपको मिल रहा है 299 रुपये के शूज हैं। इसमें आपको जो 299 रुपये फ्लैट 500 लगा के आप 299 रुपये जो कैशबैक है वो वापस ले सकते हैं, और आपको ये जो शूज हैं वो फ्री में मिल जाएंगे। एक ये शूज और है, ये 599 रुपये के हैं, और आप अगर इसमें जो फ्लैट 500 लगाएंगे तो आपको 500 रुपये का इसमें कैशबैक मिल जाएगा, और ये आपको केवल 99 रुपये में जो शूज हैं वो आपको 99 रुपये मिल जाएंगे। तो आगे है, ये भी शूज हैं, कैजुअल शूज हैं। आपको ये मिलेंगे 299 रुपये के हैं, और इसमें 200 रुपये ये जो पहले वाला प्रोमो कोड है ये आप लगा के 200 रुपये इसमें कैशबैक मिल जाएगा आपको। 99 रुपये में ये आपको जो शूज है ये मिल जाएंगे। तो इसके अलावा आपको मिल रहा है कि ये वॉच है। तो ये 225 रुपये का है। आपको ये जो पहले वाला प्रोमो कोड है ये लगा के आप 225 रुपये का है, 200 रुपये कैशबैक मिल जाएगा आपको। 25 रुपये का ये जो ऑफर में आपको ये वॉच पड़ेगी। तो इसके अलावा ये कुर वॉच है। तो इस वॉच में आपको 200 रुपये का कैशबैक मिल जाएगा, और 80 रुपये को आपकी जो वॉच है वो पड़ेगी। आपको पहले ही बता दूं, आप ऑर्डर करने से पहले इसमें शिपिंग चार्ज देख लीजिएगा कि आपके शिपिंग चार्ज इसमें लग रहा है या फिर नहीं लग रहा। ये है वायरलेस ब्लूटूथ रिसीवर। तो ये आपको पड़ेगा 293 रुपये के है, और आप 103 रुपये है वो आप इसमें बचा सकते हैं शॉपिंग 50 का जो प्रोमो कोड है वो लगाकर। और पहले ही भी बताता हूँ कि आप पहले इसमें जो शिपिंग चार्ज है वो ज़रूर देख लीजिएगा। तो इसमें फ्री है शिपिंग चार्ज। तो ये है ब्लूटूथ स्पीकर। ये ब्लूटूथ स्पीकर पड़ेगा आपको 293 रुपये का, और आप 103 रुपये इसमें जो प्रोमो कोड लगा के आप 103 रुपये वापस ले सकते हैं, और आपको ये बाकी रुपए में पड़ जाएगा, और आपको शिपिंग है ये फ्री है इसके अंदर। तो लास्ट से पहले ये के और है, ये आपको जो स्लीपर है ये 249 रुपये की है। और आपको ये जो देखिए पहला वाला प्रोमो कोड लगा के आप इन 200 रुपये कैशबैक ले सकते हैं, लेकिन इसमें आपको 49 रुपये है वो शिपिंग चार्ज देना होगा। तो अब लास्ट एंड फाइनल जो प्रोडक्ट है वो देख लेते हैं। एक माइक्रोफोन, आप इसमें यूट्यूब वगैरह में इसमें जो माइक्रोफोन है ये यूज में ले सकते हैं। एवरी मंथ कोड लगा के आप 200 रुपये जो वो कैशबैक है वो ले सकते हैं। केवल आपको ये 98 रुपये का पड़ेगा। इसमें शिपिंग चार्ज है वो फ्री है। तो ऐसे ही बेस्ट डील्स जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें आपको अनबॉक्सिंग के साथ साथ जो बेस्ट डील्स हैं वो भी आपको लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दी, जब भी मैं नई नोटिफिकेशन डालूं तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।